के सामने झुकेंगे बुजुर्गों के सामने झुकेंगे लेकिन दिल्ली के दरिंदों के आगे तृणमूल कांग्रेस नहीं झुकेगा यह मेरी गारंटी है आपको आप देखो दूसरे राज्य प्रदेशों में जहां कांग्रेस की बीजेपी के साथ लड़ाई है वहां कांग्रेस के लोग छोड़ छोड़ के बीजेपी जा रहे हैं और बंगाल में उल्टी गंगा बह रही है बीजेपी के लोग छोड़ छोड़ के तृणमूल आ रहे हैं इसीलिए मैं कहता हूं उनको जिस भाषे में समझ में आए उस भाषे में जवाब देना हम जानते हैं आपको अगर तोड़ने मरोड़ने और पार्टी तोड़ने की राजनीति समझ में आती है तो तृणमूल को भी समझ में आती है आप तृणमूल को कमजोर मत समझिए हमने कृष्ण कल्याणी को खड़ा किया क्योंकि ये बीजेपी से आया संग संग इसका घर में आईटी रेड हुआ दो दिन तक इनकम टैक्स का रेड चला फिर भी ये झुके नहीं ये लड़ता रहे जो आदमी आपका प्यार भरोसा लेके आने वाला दिन इन दरिंदों के साथ लड़ता है उनको जनता का प्रतिनिधि बनना चाहिए कि नहीं बनना चाहिए बनना चाहिए कि नहीं बनना चाहिए अब देखो वो बीजेपी छोड़ के तृणमूल में आया संग संग उसका घर में इनकम टैक्स पहुंच गया और जिन लोगों को भाई कैमरा में पैसा लेते हुए लोग देख रहे हैं। वो घर में बैठे हुए वो घर में बैठे हुए मैं इसीलिए आपको कहता हूं आने वाला 26 तारीख आपका समय है कहावत है सौ सोनार की एक लोहाड़ की पांच साल आपके साथ जुलुम अत्याचार गद्दारी मानी, ये बीजेपी कांग्रेस और सीपीएम के बंगाल के लोग करते रहे करते रहे कि नहीं करते रहे अब 26 तारीख आपका समय है इसलिए कह रहा हूं खाली तृणमूल को जिताने से बात नहीं बनेगी और मैं ये गुलाम रब्बानी भाई को भी कहता हूं वो बड़े फकर से कह रहे थे कि मैं सत्तर हजार से जीता हूं आपका मार्जिन भी इस बार गोवालपखोर का लोग समर्थन देके उससे ज्यादा मार्जिन से तिरणमूल का प्रार्थी और कृष्ण कल्याणी को जिता के बीजेपी को सबक सिखाने वाले हैं क्या सिखाएंगे कि नहीं सिखाएंगे बीजेपी के नेता कहते हैं हम एनआरसी करेंगे मैं कहता हूं भाई आपका हिम्मत है तो बंगाल में कड़के दिखाइए। जब तक हम बैठे हैं, खड़े हैं कोई बंगाल का एक आदमी में एक बटवाड़ा नहीं कर सकता किराएदार है जाकी मकान थोड़ी है मैं क्यों कह रहा हूं यह बात आप तृणमूल को जिताए हैं बंगाल में भाई हम सरकार सत्ते में आए हैं आपका काम करने के लिए मालिक आप हुए किरायादार तृणमूल हुआ उसी तरीके से पूरा देश में मालिक जनता है मैं समझ लिया बीजेपी सत्ते में है केंद्र की सरकार चला रहे मालिक आप नहीं हो किरायादार हो मालिक जनता है जनार्दन है मैं इसलिए कह रहा हूं किरायादार है जाति मकान थोड़ी है किराएदार है जाति मकान थोड़ी है सभी का खून है इस मिट्टी में शामिल हिंदू मुसलमान सिख ईसाई किराएदार है जाति मकान थोड़ी है सभी का खून है इस मिट्टी में शामिल हिंदुस्तान किसी का बाप का थोड़ी है भाई ये देश हमारा है जितना मेरा अधिकार है उतना आपका भी अधिकार है इसमें बंटवारे का राजनीति का कोई जगह नहीं है जो सोचता है हम बांट के बंटवारा करके लोगों को गुमराह करके भाई को भाई से लड़ा के दंगा फसाद करा के जोर जबरदस्ती सत्ता में आएंगे उनका यह सपना सपना अधूरा ही रह जाएगा क्योंकि बंगाल के लोग एकता में मानते हैं मैं आपको कह रहा हूं कि कल जो चुनाव हुआ सभी सीटों में तृणमूल की उम्मीदवार जीतने जा रही है आने वाला 26 तारीख आपका समय है एक ही बार मिलेगा फिर पता नहीं ये लोग देश में अगर जीत गए तो चुनाव करने देगा या नहीं आपका अधिकार समझने के लिए आपको मौका मिला है 26 तारीख को इस वोट में काली सांसद नहीं चुना जाएगा ये वोट आपका तय करेगा देश में दो में राष्ट्रपति कौन होगा आपका अधिकार आपको आने वाला समय में मिलेगा या नहीं आप देखो दूसरे प्रदेशों में जहां पे लोग लोकतांत्रिक अधिकार प्रयोग करके कहीं कोई पार्टी को चुन रहे ये डी सी का गलत व्यवहार करके सरकारें गिरा रही है उखाड़ रही है इसीलिए आने वाला दिन ऐसे वोट देना है कि पांच साल का गद्दारी बेईमानी का ट्रेडिशनल होक ट्रेंडी नारी पूजो मानी रे गोपाल कोलकाता है, आर चिला है, चिला है। অ্যাপ্লাইয়েন্স যত জিনিস আছে সবই পাচ্ছে খুবই কমের মধ্যে এখন সিক্সটি পার্সেন্ট তো অফ চলছে নয়টি গৌরীপুর চোমাথা এটা করছে কেসি রাইট হাউস আছে